हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। सभी कैसे हैं? आई होप सबके अच्छे हैं और मैं भी एकदम से बिंदास हूँ। तो आज हम आप लोगों के साथ शेयर करेंगे स्विचिंग चैलेंज का एक वीडियो, जो कि रिक्वेस्टेड वीडियो है। और स्विचिंग चैलेंज करने के लिए बोला है कि मुझे चिकनी पाउडर से करने के लिए बोला है, बट आज चिकनी पाउडर से मैं नहीं कर पा रही हूँ क्योंकि मेरे पास अभी चिकनी पाउडर है नहीं। तो जब मैं लाऊंगी तो तब उससे करूँगी। सो आज हम फिर से पेपर के टुकड़े से करेंगे और इससे मुझे आसानी से होती है, तो मैं इससे ही कर लेती हूँ। और आज हम 10 तक करेंगे, ठीक है। तो चलिए ज़्यादा बकबक ना करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और हाँ, मेरे चैनल पे अगर न्यू है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, पास का जो बेल आइकन है उसको भी दबा दीजिएगा, ताकि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों के पास पहुँच जाए। और साथ में लाइक कमेंट शेयर भी कर लीजिएगा। तो चलिए ज़्यादा बकबक ना करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो ये देखिए, मैंने एक कागज़ का टुकड़ा ले लिया है और इससे हम करेंगे स्टिचिंग। तो इसको पहले मैं फोल्ड कर लेती हूँ। तो ये देखिए, मैंने कागज़ का जो टुकड़ा है उसको फोल्ड कर लिया है और अब हम इससे करेंगे स्टिचिंग। तो इससे तो मुझे आसानी से होता है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। 10 करेंगे, ठीक है। वन, 2, 3, 4। पता नहीं यार, पहले तो कितना आसान तरीके से कर लेती थी मैं, आज 4 पे अटक गया। बट नहीं, आज हम 10 तक करेंगे। कोशिश जारी है अभी भी। 5, 5 तक कर लिया मैंने। 6, 6 तक हुआ है और 4 करना है। नहीं हो रहा है, पता नहीं आजकल क्यों नहीं होता है। नहीं होगा। तो आज भी हम 10 तक नहीं कर पाए। पता नहीं यार कब 10 15 इतना तो मैं कर लेती थी, बट बट अब बट अब क्यों नहीं हो रहा है पता नहीं। सो आज भी हम 6 तक ही करके इसको रखते हैं, क्योंकि हो नहीं रहा है। हम कोशिश कर रहे हैं बट नहीं कर पा रहे हैं। सो फ्रेंड्स, हम फिर से ट्राई करेंगे 10 तक, ठीक है। अगला वीडियो जो आएगा वो हम 10 तक ही करेंगे। सो चलिए, आज का ये वीडियो तो हम यहीं पे ख़त्म करते हैं। और ये छोटा सा वीडियो प्लीज़, अगर थोड़ा सा भी पसंद आता हो तो प्लीज़, मेरे चैनल पे न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, पास का जो बेल आइकन है उसको भी दबा दीजिएगा, ताकि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों के पास पहुँच जाए। और साथ में लाइक कमेंट शेयर भी। तो चलिए, आज के लिए इतना ही। कल मिलते हैं कोई न्यू वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।